तो चलिए फ्रेंड, आज हम आपको अपना सोल्डिंग आयरन स्टैंड दिखाते हैं फ्रेंड। देख सकते हैं ये जो हमारा चिमटा है, देख सकते हैं इसमें एल्युमिनियम तार की मदद से उसमें छेद करके देख सकते हैं इस तरह से काटी डाल दिए देख सकते हैं। और ये हमारा आप पेस्ट बोल सकते हैं, ये मेरा पेस्ट है। इसमें देख सकते हैं क्लिक स्क्रू की मदद से अच्छे तरीके से कस दिए हैं। और ये हमारा सोल्डिंग आयरन जो गलता है, एल्युमिनियम रंगा जिसे बोलते हैं, इस तरह से इसमें एक नट डाल के इस तरह से इसमें डाल लपेट दिए देख सकते हैं मोड़ा करके। और ये हमारा सोल्डिंग आयरन स्टैंड देख सकते हैं फ्रेंड्स। इसको हम अच्छे से कोई भी लोहा को आपको लपेट कर अच्छे तरीके से जोड़ देना, मतलब गोल कर देना देख सकते हैं फ्रेंड्स।